दोस्तों ये गाड़ी आई हमारे पास एंटोर टीवीएस की। पहले मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ, इसमें कट कट की जो आवाज़ आ रही है चाबी। तो भाई मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। पहले आप लोग इसका साउंड सुनिएगा। पहले आप लोग इसका साउंड सुन पा रहे होंगे, कितनी कट कट की आवाज़ आ रही है इसमें। तो मैं अभी आपको खोल के दिखाता हूँ कि इसका नट हमको लगता है ढीला हो गया है। भाई अगर ऐसे आपके पास कोई भी साउंड आता है गाड़ी में, तो आपको सबसे पहले साउंड को सुनना है कि साउंड आ कहाँ से रहा है। उसके बाद आपको उसका वही हिस्सा खोलना है। अभी मेरे को ये लगता है कि इसका ये क्लिच वाला पल्ला होता है, किक वाला, यहीं से इसका साउंड आ रहा है। चलो मैं अभी आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ क्या हो गया है इसमें। ये देखो, तो पहले इसको खोल लेते हैं। जो हमारा किक वाला जो पल्ला होता है इसको खोल लेंगे। नीचे यहाँ 8 नंबर का 2 बोल्ट लगा होता है, उनको खोल देना है। पहले फिल्टर के 10 नंबर के बोल्ट खोलेंगे, उसके बाद 8 नंबर जो हमारा वाले में लगा होता है सारे बोल्ट खोलेंगे। 6-7 बोल्ट लगा होता है इसमें 8 नंबर। ठोकना पड़ेगा, ठोकना। ये देखो भाई हमारा ये चल रहा है जो खुल गया है। ये देखो, ये आपको मैं दिखा रहा हूँ भाई देख, बोल्ट ढीला हो गया उसका। और वही मैं बता रहा था, वो उधर उधर बड़े वाला एक खींच लो, बाहर आ जाएगा। देख रहा हूँ भाई। ये देखो इसमें पहले बात तो कितना डस्ट गई है, छूट चुका हुआ है इसमें। और इसका ये देखो हमारा ये जो है बेल्ट वाला जो प्लेट है कितना ढीला हो चुका हुआ है। यहाँ पर ये 24 नंबर बोल्ट लगा, मैं आपको दिखाऊंगा टाइट करूँगा। ये देखो यहाँ हमारा बोल्ट टाइट तो लग रहा है, पर ये प्लेट देख रहे हो कितनी ढीली हो गई, जबकि ये लूज नहीं होनी चाहिए भाई। ये टाइट होगी तभी टाइट होगी। और ये देखो बेल्ट भी कितना टाइट हो रहा है। ये देखो ये तो हमारा सही चल रहा है, लेकिन ये वाला जो है वो देख रहे हो आप लोग कितना। इसको हम पहले बोल्ट को टाइट करके देखेंगे ये क्या होता है इसमें। भाई इसका देखो ये भाई, अगर ज़्यादा देर तक चलाते रहते तो ये टूटने का भी डर रहता है आप लोगों को। ठीक है, मैं आप लोगों को इसको टाइट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा कि भाई देखो टाइट करने के बाद हमारा साउंड बदल रहा है या नहीं। ठीक है, देखो भाई अगर हम इसको ऐसे कसते हैं तो इसमें जो है हमारा ये बोल्ट के साथ ही साथ घूम रहा है, इसीलिए हम इसमें कसाव भी नहीं बना पा रहे हैं। तो इसको हमको क्या करना है, अगर आप लोग के पास कोई भी व्यवस्था नहीं है, पहली बात तो मेरे पास कैंची है। अभी मैं कैंची लगा के इसको टाइट करके देखता हूँ, एक बार कैंची ला के देखता हूँ। भाई ये यहाँ पर कैंची लग नहीं रहा, क्योंकि इसका ये जो होल हैं वो छोटे हैं, इसलिए मैं इसको दूसरी तरफ जो हमारा फैन लगा होता है उसको खोल लेंगे, वहाँ से मैग्नेट पकड़ लेंगे। चलो फैन को खोलते हैं भाई। ये देखो भाई हमने दूसरी साइड में ब्रेक रॉड लगा दी है, क्योंकि हमारा ये फैन घूम रहा था। इस भाई इस ब्रेक रॉड को पकड़ लो आके यहाँ पर। उधर साइड ब्रेक रॉड पकड़ा दिया। अब मैं इसको अगर कसता हूँ तो हमारा घूमेगा। पर भाई ये अभी मैं ताकत लगा, मैंने ये फुटरेस्ट वाला जो अपना पार्सल होता है वो पार्सल डाल के और ये बोल्ट को कस दिया। अब हमारा इसका प्ले तो ख़त्म हो गया। अब मैं आपको इसमें स्टार्ट करके दिखाऊंगा। अभी पहले मैं इसके पंखे को लगा लेता हूँ। भाई ये आपका फुटरेस्ट वाला पार्सल सबके पास होता है, इसी लगा के मैंने इसका प्ले ख़त्म कर दिया। अभी मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है।
मैंने पूरा गाड़ी कस दिया। मैं आपको एक बार इसका साउंड सुना देता हूँ। देखो मैंने यहाँ से स्टार्ट किया इसको, ठीक है। ये देखो हमारी गाड़ी का साउंड आप लोग देख रहे हैं।